दोस्तों आज की वीडियो में हम बात करने वाले हैं LG सेमी ऑटोमेटिक मशीन के बारे में, जो कि वॉशिंग मशीन है। मैं इसका आपको डेमो दिखाने वाला हूं कि आप कैसे इसे चला सकते हैं बारीकी से। तो चलिए स्टार्ट करते हैं इसकी अनबॉक्सिंग और आपको दिखाते हैं कि कैसे आपको इसको यूज करना है। तो उससे पहले दोस्तों, अभी तक चैनल सब्सक्राइब नहीं किया, सब्सक्राइब कर लीजिए ताकि आपको लगातार ऐसी वीडियो मिलती रहे। तो चलिए आपको दिखाते हैं कि इसमें क्या क्या हमको फीचर मिलते हैं और इसमें क्या क्या हमको सहूलियत मिलती है। तो सबसे पहले दोस्तों यहाँ पे वॉश बॉक्स हम देखते हैं। तो यहाँ पे हमको सबसे पहले एक पाइप मिल जाता है जो कि हम अपने वॉशिंग के लिए पानी के लिए यूज़ करते हैं। तो जहाँ से मेरा पानी सप्लाई होगा वहाँ पे हमको इसको लगा देना है। उसके बाद दोस्तों यहाँ पे ये कैप है जो कि वॉश का कैप है। उसके बाद अगर हम बात करें इसके फीचर की, तो हम सबसे पहले आपको फीचर 1 बाय 1 बताते हैं कि इसमें क्या क्या कमाल के फीचर आपको दिए गए हैं जो कि सेमी ऑटोमेटिक LG की मशीन में। यहाँ पे सबसे पहले आता है वॉश टाइमर। यहाँ पे दोस्तों अपने हिसाब से आप अपने वॉश टाइमर को सेट कर सकते हैं कि आपको जो कपड़ा है वो कपड़े के हिसाब से, कपड़ा मोटा पतला हो सकता है, तो आप अपने हिसाब से टाइमिंग सेट कर सकते हैं कि आपका जो टाइमिंग है वो क्या होने वाला है। इसके बाद दोस्तों आता है वॉश सेलेक्टर। मतलब आप अपने कपड़े को जेंटल, नॉर्मल या फिर स्ट्रॉन्ग, जैसा आपका कपड़ा होगा उसके हिसाब से आप सेलेक्ट कर सकते हैं। इसके बाद आता है यहाँ पे ड्रेन सेलेक्टर, जहाँ पे ड्रेन सेलेक्टर में आप अपने गंदे पानी को ड्रेन करके यहाँ पे घुमाने के बाद आप अपने गंदे पानी को निकाल पाएंगे। स्पिन टाइमर, यहाँ पे स्पिन टाइमर में दोस्तों अगर बात कीजिए स्पिन टाइमर की, तो स्पिन टाइमर में आता है कि आप अपने जो कपड़े को सुखाने के लिए यूज करते हैं वो कितने टाइम तक यूज करते हैं, आप अपने हिसाब से 2 मिनट, 5 मिनट, 10 मिनट ले सकते हैं। इसके बाद दोस्तों यहाँ पे आ जाता है जो अभी मैंने पाइप दिखाया वो आपको यहाँ पे लगा देना है और उसका दूसरा छोर आपको अपने पानी सप्लाई जहाँ से होगा वहाँ पे लगा देना है। और अगर बात कीजिए ड्रेन की, तो देखिए दोस्तों इसमें 1 इंच का पाइप मिलता है जो कि आपको पीछे लगा देना है ड्रेन के लिए, जो कि आपका गंदा पानी बाहर निकालता है। अगर इसके बाद हम बात करें इसके स्पिनर की, तो स्पिनर भी इसका काफ़ी अच्छा क्वालिटी का दिया हुआ है, जो कि 6.5 kg का स्पिनर है, जो कि काफ़ी कमाल का है। सबसे पहले मैं आपको दिखा देता हूँ, ये स्पिनर है, स्पिनर बॉक्स है, जहाँ पे आपको 1 बाय 1 देखिए मैं ओपन कर रहा हूँ। इसके बाद यहाँ पे आपको एक कैप देखने को मिलेगी जो कि कपड़े के ऊपर लगाने के लिए होता है। ये काफ़ी स्मूथ और काफ़ी हल्का होता है, जिससे कि ये मोड़ने पे टूटता भी नहीं है। अगर बात करें इसमें स्पिनर की, तो आप इसमें कपड़े लगाने के बाद आपको इसको ऊपर से ऐसे इस कैप को लगा देना है। उसके बाद आपको ये कैप बंद करके, इसको बंद करके आपको अपने टाइमिंग सेट कर देनी है, जैसे 2 से 5 मिनट। उसके बाद आपका जो कपड़ा है वो सूख के ऑटोमेटिक मशीन बंद हो जाएगी। तो दोस्तों इस प्रकार से हम अपने कपड़े को आसानी से सुखा पाएंगे, धोने के बाद अपने कपड़े को सुखा पाएंगे यहाँ पे LG की सेमी ऑटोमेटिक मशीन में, जो कि काफ़ी कमाल के फीचर इस मशीन में दिए गए हैं। तो दोस्तों ये थी कमाल की मशीन, जिसके माध्यम से आप अपने वॉशिंग मशीन को आसानी से यूज कर सकते हैं। हो सकता है आपके पास कोई डिफरेंस मशीन हो, लेकिन सबका जो क्राइटेरिया है वो सेम है, केवल ऑटोमेटिक और सेमी ऑटोमेटिक। तो ये सेमी ऑटोमेटिक मशीन थी जिसकी फीचर मैंने आपको बताया। इसमें खास फीचर आपको मिल जाते हैं जो कि काफ़ी आसानी से अपने कपड़े को धो सकते हैं। तो उम्मीद करते हैं आपको वीडियो पसंद आएगी। वीडियो पसंद है तो लाइक करें, हमारे चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब करना ना भूलें ताकि आपको लगातार ऐसी वीडियो मिलती रहे। तब तक के लिए धन्यवाद।